एक जंगल में फारिस नाम का शेर रहा करता था। फारिस शेर बहुत ही बूढ़ा हो चुका था। उसका सिर्फ एक ही बेटा था जिसका नाम डैनल था। डैनल बहुत ही आलसी और निकम्मा शेर था। एक दिन फारिस शेर अपने बेटे से बोला, अब मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, अपने आखिरी दिन गिन रहा हूँ। मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र होती है। इसमें फिक्र की क्या बात है? आपके मरने के बाद तो इस जंगल का राजा तो मैं ही बनूंगा। मुझे इसी बात की तो फिक्र है। तुम्हें तो अभी तक शिकार भी करना नहीं आता। मैं एक शेर हूँ, मुझे भला शिकार करने की क्या जरूरत है? जंगल के सभी जानवर तो शिकार करते हैं, मैं उन्हीं से ही थोड़ा थोड़ा लेकर गुजारा कर लूंगा। बेवकूफ, मुझे पूरा यकीन है तुम राजा बनने के बाद पूरे जंगल का सत्यानाश कर दोगे। ये आप कैसी बात कर रहे हैं बाबा जान? सच तो ये है कि तुम शेर के नाम पर एक धब्बा हो। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में तुम जैसा निकम्मा और आलसी शेर नहीं देखा। दफा हो जाओ मेरी नजरों से। कहीं ऐसा ना हो कि मैं गुस्से में कुछ कर बैठूं। कुछ दिन के बाद फारिस शेर मर जाता है और डैनल शेर जंगल का राजा बन गया। आज से मैं तुम्हारा राजा हूँ, और तुम में से जो भी शिकार करेगा उसका आधा हिस्सा मेरी गुफा तक पहुंच जाना चाहिए। समझे तुम सब? सभी जानवर बुरा सा मुंह बनाकर वापस आ गए और उस दिन से ऐसा ही होने लगा। कुछ दिन बाद दो चीते आपस में झगड़ते हुए गोश्त का टुकड़ा लेकर राजा के पास आए। महाराज महाराज, मैंने बड़ी मेहनत से एक हिरन का शिकार किया था, मगर इसने मुझसे मेरा शिकार चुरा लिया। नहीं नहीं महाराज, ये झूठ बोल रहा है। मैंने कोई शिकार नहीं चुराया। ये गोश्त का टुकड़ा मेरा है। ये शिकार मैंने किया था महाराज। आप ही कोई फैसला कीजिए। तुम दोनों ने मुझे नींद से जगा दिया। तुम दोनों इस गोश्त के टुकड़े को यहाँ रख कर जा सकते हो। अब ये गोश्त मेरा है, और यही मेरा इंसाफ है। फिर वो चीते वहां से मुंह लटकाकर चले गए। इससे तो अच्छा था वो गोश्त हम आपस में ही बांट लेते। तुम सही कहते हो, ये राजा कम चोर ज्यादा लगता है। ऐसे ही वक्त गुजरता गया। एक दिन गिलहरी गुस्से से अपने मियाँ से बोली, आखिर ऐसा कब तक चलता रहेगा? तुम कहना क्या चाहती हो? यही कि शिकार हम करें और हमारे शिकार का आधा हिस्सा शेर राजा खा जाए। मैं तुमसे बोल देती हूँ, मैं अपने शिकार का आधा हिस्सा राजा को नहीं दूंगी। ऐसा मत बोलो, वो जंगल का राजा है। अगर कहीं उसे पता चल गया तो वो हम दोनों को मार देगा। क्या हाक मार देगा? अपनी गुफा से बाहर निकलने में तो उसकी टांगें थक जाती हैं। वो तो शेर के नाम पर ही एक धब्बा है। अगर तुम्हें अपना हिस्सा देना है तो दे दो, मैं नहीं देने वाली। कुछ ही दिनों बाद डैनल शेर का खौफ जंगल से आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहा था। सभी जानवर अपना अपना शिकार पेट भरकर खाने लगे। कोई भी जानवर उसे अपने शिकार का हिस्सा नहीं देता था। भूख ने डैनल शेर को गुफा से बाहर निकलने पर मजबूर कर दिया। एक लगड़बगा अपना शिकार खा रहा था। तभी डैनल शेर वहां पहुंच गया। ऐ लगड़बगे, क्या तुमने मेरा हुक्म नहीं सुना था? आखिर तुमने मेरा हिस्सा मेरी गुफा तक क्यों नहीं पहुंचाया? गलती हो गई महाराज, दोबारा नहीं होगा। अब जाओ यहाँ से। तुम्हारी सजा ये है कि ये अब पूरा गोश्त मैं ही खाऊंगा। डैनल शेर गोश्त का टुकड़ा लेकर वहां से चला गया। मेरा शिकार खाते हुए इस आलसी राजा को शर्म ही नहीं आई। किसी दिन सोते हुए इस पर हमला करके इसे मार दूंगा। सारे जंगल के जानवर सुकून का सांस लेंगे। इस गोश्त के टुकड़े को तो नदी के किनारे बैठकर खाऊंगा। खाने के बाद पानी भी तो पीना है। नदी के किनारे डैनल शेर हिरन के गोश्त को खाने ही वाला था, तभी वो गोश्त का टुकड़ा नदी में गिर गया। अरे अरे, ये क्या हुआ? ये तो नदी में गिर गया। बड़ी मुश्किल से तो ये गोश्त का टुकड़ा मिला था। अब तो मैं भूखा मर जाऊंगा। अचानक से नदी का पानी उबलने लगा और उससे धुआं निकलने लगा, और उस धुएं से एक खूबसूरत परी निकली। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी नदी में गोश्त का टुकड़ा फेंकने की? तुम जानती हो तुम किससे बात कर रही हो? मैं इस जंगल का राजा डैनल शेर हूँ। मुझे माफ कर दो जंगल के राजा, मैं आपको देख नहीं पाई। मुझे लगा कोई आम जानवर होगा। लेकिन तुम हो कौन? मैं इस जादुई नदी की मालकिन हूँ। ये नदी आपके ही जंगल में आती है और ऐसे आप मेरे भी राजा हुए। तो अपने राजा का हुक्म मानो। मेरे गोश्त के टुकड़े मुझे वापस करो। मुझे बहुत तेज भूख लग रही है। वो तो अब मुमकिन नहीं जंगल के राजा।
गोश्त के टुकड़े के अलावा जो मांगोगे मैं आपको देने के लिए तैयार हूँ। परी की बात सुनकर डैनियल शेर गुस्सा होकर बोला, बेवकूफ, तुम्हें पता है कितनी मुश्किल से मैंने वो गोश्त का टुकड़ा लगड़बगे से छीना था। शाम होने को है, भूख से मेरा दम निकलने को है। क्या मैं जो कुछ मांगूंगा तुम मुझे दे सकती हो? हाँ क्यों नहीं, मैं इस जादुई नदी की मालकिन हूँ। तो फिर सुनो, मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि काश मेरा बड़ा भाई होता जो इस जंगल को संभालता और मैं आराम से राजा बनकर सोता रहता। जंगल में एक ही राजा होता है। अगर तुम्हारा बड़ा भाई होता तो वो तुम्हें जिंदा ना छोड़ता, लेकिन जैसे तुम्हारी मर्जी। जादुई परी ने ऐसा कहा ही था कि नदी से एक दौड़ता हुआ शेर निकल आया और वो जादुई परी वहां से गायब हो गई। डैनियल उस शेर को देखकर बोला, तुम मेरे छोटे भाई हो और मैं तुम्हारा राजा। जाओ मेरे लिए शिकार का बंदोबस्त करो। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है। शेर ने डैनियल शेर को मार दिया और उस दिन के बाद वो शेर जंगल का राजा बन गया और सभी जानवरों ने सुकून का सांस लिया।